So the next question is, which life do you find good, school life or college life? But definitely school life बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी. हम लोगों का जो दोस्त लोगों का जो group था, the bond we used to share was just great. I know things have not remained the same right. YouTube channel. Right now it is the 14th of October 2019 और this video is being recorded from the Google Pixel 2 XL. इसलिए आपको video quality में इतना ज़्यादा फ़र्क आ रहा है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा भी लग रहा होगा. So what my approach is for the future vlogs is कि मैं अभी सारे vlogs, सारे videos जो है वो अच्छी फ़ोन के कैमरा से बनाऊँगा. Right now I am also using the Mi Max to also edit as well as shoot the videos. लेकिन I don't think कि this phone is the one for vlogging. मतलब इसकी video quality is great as you can see and it also has features such as time lapse and slow motion and etc. I was thinking to go for a new phone. फिर मुझे दिखा कि मेरे घर में एक extra phone पड़ा है and the phone was good, awesome condition में था. सिर्फ camera में थोड़ा dust था and everything was great except it. तो I thought why not to go for this phone जो पड़ा था घर पर and why not to go for a GoPro instead of a new phone, क्योंकि ये phone तो मेरे पास अभी भी है. So you know, so as I said I might use this phone for vlogging. इसमें इसका जो video कैमरा है वो भी अच्छा है. फिंगरप्रिंट सेंसर से कैमरा चालू हो जाता है एंड दिस इज़ द फ्रंट कैमरा. मुझे पता है वीडियो में इतना पता नहीं चल रहा होगा. सो नाउ लेट्स सी हाउ द फ्रंट कैमरा एक्चुअली. So guys, this is the front camera of the Mi. मेरा Google Assistant चालू हो गया है. So guys, this is the camera of the Mi Max 2. As you can clearly see, ये front camera है. मुझे पता है बहुत ही ज़्यादा इतनी भी अच्छी ज़्यादा quality नहीं होगी just as the Google Pixel 2 XL. But then, this is good enough for a 16,000 to 15,000 rupees phone. यही आप expect कर सकते हो. And Google Pixel is just a legendary phone, तो उसका तो video camera अच्छा होना ही है. So this is the camera as you can see. और अभी मैं क्या करता हूँ, back camera से slow motion, time lapse सब अच्छे अच्छे shots ये phone से निकलता हूँ, आप लोगों को देखा. Look at this thing. As you saw, GoPro just released its GoPro Hero 8 and these are the things which I actually want. I think a lot before spending money. So actually मेरा यही plan था कि मैं नया phone लूँ as I said. But then when I saw this video, I thought कि GoPro can do a lot which a phone cannot do. और ये phone में I think 3-4 GB RAM है, 2 GHz processor है and it has something Snapdragon, so will not go that much into details, but it's a good phone. So I'm thinking to go for the GoPro Hero 8 after 12th. Let's see whatever it is, because the smartphone market ki reality is that 15,000-20,000 maybe you get a good phone, like actually a good phone. There are many good phones like Redmi K20 Pro hai, Redmi Note 8 hai, and there are a lot of phones which you last a lot. So abhi mehenge phone leke bhi matlab nahi hai. And DSLR is for the long term, not now. तो मैंने पहले ही drop कर लिया कि भाई अभी DSLR नहीं लूँगा, बाद में लूँगा. So these are my plans right now. और let's see whatever it is. So this video
ये वीडियो का एक ही पर्पस है कि इसकी वीडियो क्वालिटी एंड दीज वर अ फ्यू थिंग्स विच आई वॉन्टेड टू टॉक अबाउट. सो या सो आई हैड आस्क यू गाइज टू आस्क अ फ्यू क्वेश्चंस रिलेटेड टू एनी थिंग एंड दिस वॉज द पोस्ट विच आई पोस्टेड कि पूछ लो जो पूछना है एंड मैनी ऑफ यू हैव आस्क्ड क्वेश्चन. सो आई विल बी पिकिंग अप सम सिलेक्टिव क्वेश्चन एज ऑलवेज एंड आंसरिंग देम. So let's begin with the first question. What do you think about social media? Is it a pro or a con? How does it affect you? So with social media, pro or con, matlab, the thing is it depends upon the person who is using social media. It's all about perspective. Kuch log hote hain jo sirf achhi cheezon ke liye social media use karte hain. For example, studies, business aur bahut sari cheeze. Aur kuch log jo hote hain wo they use social media just for, you know, समझ जाओ कि एक्सप्लिसिट कंटेंट देखने के लिए या फिर सिर्फ लोगों को हैरेस करने के लिए, बुली करने के लिए. सो देर आर अ लॉट ऑफ डिफरेंट वेज, डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स विद विच यू कैन टॉक अबाउट दिस टॉपिक. बहुत ही ज़्यादा डिबेटेबल टॉपिक है, इसके लिए ज़्यादा अंदर घुसना नहीं चाहता मैं. लेट्स बिगिन विद द सेकेंड क्वेश्चन. तो भाई जो अपना सेकेंड क्वेश्चन है वो है हर्ष की तरफ से. व्हाट डू यू थिंक अबाउट द रिस्पॉन्स ऑन संजय गांधी नेशनल पार्क ब्लॉग? देख भाई, द थिंग इज मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था इतना ज़्यादा अच्छा रिस्पांस आ जाएगा. बहुत दिनों बाद देखते हो मैंने व्लॉग डाला था एंड मेरा एक्चुअली प्लान भी नहीं था कि मैं व्लॉग करूँगा. तो एट द एंड टाइम मेरे हाथ में एसडी कैम था, फ़ोन भी था, तो मैंने सोचा अभी वट एवर इट इज़ लेट मी जस्ट शूट. वो टाइम पर मैं ये सोच रहा था कि ये वीडियो मैं बाद में रिलीज़ करूँगा समवेयर लेट इन अक्टूबर और नवंबर. फिर मैंने बहुत ज़्यादा लोगों ने जो मेरे साथ उधर आए थे बहुत लोगों ने बोला कि इट्स अ ग्रेट वीडियो, यू शुड गो अहेड एंड जस्ट अपलोड इट, वट एवर इट इज़, जस्ट डोंट थिंक अबाउट इट. तो मैंने वो डाल दिया और बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिस्पांस आया. राइट नाउ द वीडियो हैज़ करेंटली मोर देन 100 व्यूज एंड इट्स जस्ट ग्रेट. एज यू कैन सी 110 व्यूज़ अभी हो गए हैं और भाई मेरे लिए तो बहुत ही ज़्यादा बड़ी बात है. अभी ये आईपैड का फ्रंट कैमरा, ओके, तो इट्स जस्ट ग्रेट. इतनी प्रोफेशनलिज्म कहाँ से आती है वीडियोज़ में? ब्रो आई डोंट थिंक कि मेरे वीडियोज़ में प्रोफेशनलिज्म है अभी भी. आई थिंक आई एम लर्निंग. व्लॉगिंग तो मैंने 2 साल पहले चालू किया था, पर तब यू नो आई डेंट हैव ऑडियंस और लोग मेरे वीडियोज़ देखते नहीं थे एंड आई टू वॉज नॉट ऑन अ सीरियस पार्ट. में फ़नी व्लॉग्स बनाता था. एक बैक स्टोरी है इसके लिए, फिर कभी किसी व्लॉग में शेयर करूँगा. तो मैं बहुत ही ज़्यादा मस्ती में व्लॉग्स बनाता था, मतलब मुझे पता भी नहीं था कि ये व्लॉगिंग है कि नहीं. फिर देन व्हेन आई स्टार्टेड वॉचिंग मुंबई करने के लिए एम एस के व्लॉग्स, बहुत ज़्यादा अलग अलग व्लॉगर्स को मैंने जब देखना चालू किया तब मुझे पता चला कि भाई दिस इज़ अ सीरियस इंडस्ट्री, इसमें घुसने लायक है. एंड देन आफ्टर लाइक 11th में जब स्टैंडर्ड 11th स्टैंडर्ड में था, उसके बाद मैं सीरियस हो गया और तब से लेके अब तक मैंने बहुत ही ज़्यादा अच्छे वीडियोस बनाए हैं. डैट्स व्हाट आई थिंक काफ़ी ऐसे व्लॉग्स हैं जो मैंने मई में बनाए थे, जो डेली व्लॉग्स किए थे. वो करने के बाद भाई मैं बहुत ही ज़्यादा पछता रहा कि मैंने ये गलत किया, मुझे नहीं करना चाहिए था. दिस वॉज जस्ट नॉट वॉट शुड हैव बीन, बट वट एवर इट इज़, मैंने डेली व्लॉग्स किए, बहुत सारी चीज़ें सीखने मिली डेली व्लॉग्स के बारे में कि कैसे करूँ इफ़ कभी फ्यूचर में करने की ज़रूरत पड़ी तो. सो या मतलब प्रोफेशनलिज्म तो प्रैक्टिस से आई होगी शायद, ऑल्दो आई एम नॉट श्योर कि प्रोफेशनल व्लॉग्स है कि नहीं. यू गाइस टेल मी कमेंट बिलो. तो भाई अगला सवाल है, विच लाइफ डू यू फाइंड बेटर, कॉलेज और स्कूल? डेफिनेटली स्कूल लाइफ बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी. वी हैड द बेस्ट बंच ऑफ फ्रेंड्स. आई नो कि बहुत ही ज़्यादा देयर वर लाइक अ लॉट ऑफ डिफरेंसेस अभी भी हैं एंड वी डोंट शेयर द सेम बॉन्ड दैट वी यूज्ड टू इन दोस स्कूल डेज, बट वॉट एवर इट इज़ पार्ट ऑफ लाइफ. पर जो दोस्त थे मेरे इन स्कूल टाइम वर द बेस्ट, मतलब उसके बाद से आई हैव नॉट फाउंड दैट ग्रेट फ्रेंड्स और मैंने वो सब छोड़ दिया है अभी मस्ती करना. बट इन स्कूल the time we spent in school was just great. बस इससे ज़्यादा और कॉन्ट्रोवर्सी में नहीं घुसना चाहता, बहुत सारी चीज़ें अबाउट विच आई कैन टॉक अबाउट, लेकिन दिस इज़ नॉट अ राइट प्लेटफॉर्म. सो ऑल अराउंड इट वॉज अ ग्रेट टाइम स्पेंट विद ग्रेट फ्रेंड्स.